Good morning, children. Now, in previous video, I have already explained your lesson number 15 time, but activity number 3, okay? Now, today I am going to teach you your activity number 4 from lesson number 15, okay? Now, in activity number 4, you have given your question number 1. And in question number 1, you have given convert into minutes. आपको क्या दिया गया है? आपको किस में convert करना है? आपको अपने questions को minutes में convert करना है. Okay? Question in hour and hour minute both form. Okay? Now you have given different types of questions in your question number 1. Now, firstly, I have selected your A part 9 hours. Now, you convert your 9 hours into minutes. Okay, आपको क्या करना है? 9 hour को minutes में convert करना है. Now, firstly, in solution, you write your question again. That means 9 hours is equal 9 multiply. Since 1 hour is equal how many minutes? 60 minutes. So you multiply 9 by 60, then you get your answer in minutes form. Okay, and you write in bracket, since 1 hour is equal 60 minute. Okay, aapko bracket mein write karna hoga, since 1 hour is equal 60 minute, therefore you multiply 9 by 60, then you get your answer in minutes. आप तुरंत क्या करेंगे? आवर की जगह पे 60 मिनट से प्रोडक्ट करवाएंगे. और जैसे ही आपने यहाँ पे 60 राइट किया, तुरंत आपका ये यूनिट चेंज हो जाएगा. आवर इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, मिनट्स में कन्वर्ट हो जाएगा. ओके, अगर आपने बाय मिस्टेक यहाँ फिर से आवर्स ही राइट कर दिया तो वो रॉन्ग हो जाएगा. इज इट क्लियर? Now, then in next step, you multiply 9 6 54 and put 10. Now, 540 minutes is your answer. यही आपका क्या हो जाएगा? Answer हो जाएगा. Okay? Now, in E part, you have given 10 hours, 15 minutes. Now, you have given 2 units in your question. आपके question में 2 units दिए गए हैं. एक hours में है और एक आपका minutes में है. तो जो मिनट्स में है उसमें तो आपको कुछ भी नहीं करना, क्योंकि आपको कन्वर्ट किस में करना है? मिनट में करना है. नाउ फर्स्टली इन सॉल्यूशन यू अगेन नोट डाउन योर क्वेश्चन. 10 आवर्स 15 मिनट्स इज इक्वल 10 आवर्स प्लस 15 मिनट्स. That means you separate your both numbers. दोनों numbers को आपको क्या करना है? Separate करना है, अलग अलग कर लेना है with addition sign. Addition sign के साथ में. Okay? Now, in first you have given 10 hour, then you multiply 10 by 60, then you get your answer in minute form. Okay? Now, short form of minutes is MIN dot. Now, plus 15 मिनट यू हैव गिवन, ये दिया हुआ है आपको. नाउ 1060 जा 600 मिनट. फॉर मल्टीप्लिकेशन यू यूज रफ साइड. आपको अगर मल्टीप्लाई करना है तो आप उसके लिए रफ साइड यूज करेंगे. ओके, नाउ 600 मिनट प्लस 15 मिनट इज 615 मिनट. नाउ दिस इज योर आंसर. यही आपका क्या है? आंसर. Is it clear? If you have given two units, अगर आपको दो units दिए गए हैं तो आपको पहले बीच में दोनों के plus का sign लगा के दोनों को separate कर लेना है, अलग अलग कर लेना है. और फिर hour वाले को 60 minutes से आप multiply कर देंगे, plus वो जो 15 minutes जैसे है वो वैसे ही खाली note down होता जाएगा. ठीक है? Now 1060 जा 600 minute plus 15 minute. Now both numbers are in minutes. दोनों number minutes में है. Then add your number. जब दोनों सेम यूनिट हो जाएंगे तभी हमें ऐड या सब्ट्रैक्ट करना होता है. अगर दोनों सेम यूनिट नहीं है तो हम ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं. ओके, और आप यहाँ पे चाहें तो उसको राइट कर सकते हैं. जैसे यहाँ पे ब्रैकेट में राइट किया, सिंस वन आवर इज इक्वल, वन आवर इज इक्वल 60 मिनट, ऐसे आप राइट कर सकते हैं यहाँ पर. ओके, इस तरीके से आप इसको यहाँ पे राइट कर सकते हैं. इज इट क्लियर? नाउ इन नेक्स्ट पार्ट, एच पार्ट, यू हैव गिवन
6 hours 50 minutes 6 hours 50 minutes. अब आपको ये दे दिया गया. Now in solution you have given 2 units ना in your question. आपके question में आपको 2 units दिए गए हैं, hour and minutes. Now firstly note down your question. 6 hours 50 minutes is equal 6 hours plus 50 minutes. दोनों को क्या करेंगे, सेपरेट करेंगे. ओके लाइक दिस. नाउ 6 मल्टीप्लाई बाय 60 देन यू गेट योर आंसर इन मिनट फॉर्म प्लस 50 मिनट. ओके एंड इन ब्रैकेट यू राइट सिंस 1 आवर इज इक्वल 60 मिनट. आप यही ब्रैकेट में राइट कर देंगे हर जगह. जितनी बार आप राइट करेंगे उतनी बार आपको लर्न होता जाएगा. नाउ 6 जा 36 एंड पुट 10 बिकॉज इन 60 यू हैव 10. आपके पास 60 में 10 है ना, इसलिए 6 जा 36 करके 10 और आगे बढ़ा दिया जाता है प्लस 50 मिनट. ओके नाउ एड योर नंबर. अपने नंबर्स को एड करेंगे. 360 प्लस 50 इज व्हाट 3. फॉर यूज रफ साइड फॉर एडिशन वर्क. आप ऐसे एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लीकेशन किसी के लिए भी आप रफ वर्क यूज करेंगे. 6 5 11 1 3 प्लस 1 4 410. नाउ राइट हियर 410 मिनट्स. 410 मिनट्स इज योर करेक्ट आंसर. यही आपका क्या है, करेक्ट आंसर. मतलब सब में सेम वही प्रोसेस अप्लाई करना है. अगर 2 यूनिट्स हैं तो उनको पहले सेपरेट करिए, फिर आवर्स वाले को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए 60 से मल्टीप्लाई करना होगा और नेक्स्ट नंबर को वैसे ही नोट डाउन करते रहना है. 6 6 360 मिनट 6 60 जा 360 मिनट प्लस 50 मिनट. नाउ बोथ नंबर्स इन मिनट फॉर्म देन ऐड योर नंबर. फिर आपको क्या करना है, अपने नंबर्स को ऐड करना है एंड राइट योर करेक्ट आंसर. जो आपका आंसर आएगा उसको आपको राइट कर देना है. ओके नाउ इन नेक्स्ट क्वेश्चन यू हैव गिवन 2 words problem. Okay. Now in 2nd number you have given in a test match Sachin batted for 5 hours 15 minutes. That means एक test match में Sachin 5 hours 15 minutes जो है वो batting करता है. How many minutes did he bat for? वो कितने मिनट जो है उसने बैटिंग की है ये बताना है. मतलब कि उसको बैट करने में कितना समय लग रहा है आपको वो मिनट्स में बताना है. ओके नाउ फर्स्टली नोट डाउन योर क्वेश्चन नंबर 2. आफ्टर योर कन्वर्ट्स क्वेश्चन, कन्वर्ट क्वेश्चंस के बाद में आपको क्वेश्चन नंबर 2 नोट डाउन करना है. फर्स्ट 2 or 3 वर्ड्स स्टार्टिंग वर्ड्स डैश डैश लास्ट 2 वर्ड्स. ओके नाउ इन सॉल्यूशन यू राइट सचिन टेक्स टाइम फॉर बैटिंग. सचिन बैटिंग के लिए कितना टाइम ले रहा है, कितना ले रहा है, 5 आवर्स 15 मिनट्स का टाइम ले रहा है. ओके नाउ शॉर्ट फॉर्म ऑफ आवर्स इज HRS एंड मिनट्स शॉर्ट फॉर्म MIN. ओके Now firstly you have given 2 units then you separate your both units. दोनों units को आपको क्या करना है, अलग अलग कर देना है. okay now then write 5 multiply 60 minute plus 15 minutes. that means you have given first number in hours form. now you convert your hour into minute then you multiply your number by 60. okay आपको क्या करना है, अपने number को 60 से multiply करना है. 5 6 जा 30 and put 10. Now you get 300 minutes plus 15 minutes. Now add your both numbers. दोनों numbers को आपको क्या करना है, add करना है. 300 plus 15 is 315 minutes. Okay, now this is your answer. That means Sachin को 315 minutes लगते हैं batting करने में. Okay, now in third number you have given the tennis match between Nadal and Federer lasted for 4 hours 10 minutes. How long did the match last in minutes? That means tennis match, जो tennis match है वो दो देशों के बीच में खेला जाता है, नादल और फेडरर के बीच में खेला जाता है. ठीक है, और उसमें क्या है, lasted 4 hours 10 minutes. मतलब कि उन लोगों को कितना समय लगता है, 4 hours 10 minutes का समय लगता है.
हाउ लॉन्ग डिड द मैच लास्ट इन मिनट्स, मिनट्स को कितना मतलब उनके मैच के क्या कितना देर तक उन्होंने खेला है उसे मिनट्स में बताना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सेम वही प्रोसेस अप्लाई करना है, 4 hours 10 minutes को आपको मिनट्स में कन्वर्ट कर देना है, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 2 की तरह। ओके, नाउ यू सॉल्व बाय योरसेल्फ। इन फोर्थ नंबर यू हैव गिवन अमित ट्रेवल्ड फ्रॉम दिल्ली टू आगरा बाय अ कार। अमित जो है दिल्ली से आगरा कार के द्वारा ट्रेवलिंग करता है। ही टुक 245 minutes टू रीच, मतलब कि उसको दिल्ली से आगरा पहुंचने के लिए 245 minutes लगते हैं। रत्ना ट्रेवल्ड द सेम डिस्टेंस बाय ट्रेन, और रत्ना जो है सेम डिस्टेंस ट्रेवल करती है ट्रेन से। शी टुक 3 hours 15 minutes टू रीच आगरा, उसे आगरा पहुंचने में 3 hours 15 minutes का टाइम लगता है। नाउ हु ट्रेवल्ड फास्टर, मतलब कि किसको फास्ट ट्रेवल करना होगा ये बताना है, ठीक है, पहुंचने के लिए जल्दी मतलब कि। तो इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए फर्स्टली यू नोट डाउन योर क्वेश्चन, अमित ट्रेवल डैश डैश फास्टर। ओके, नाउ इन सॉल्यूशन यू राइट अमित टुक टाइम टू रीच आगरा, दैट मीन्स अमित को आगरा पहुंचने में कितना समय ले रहा है, अमित 245 minutes का टाइम ले रहा है, MIN. ओके, रत्ना टुक टाइम टू रीच आगरा, रत्ना कितना ले रही है, 3 hours 15 minutes का टाइम ले रही है। सिंस इन रत्ना यू हैव गिवन 2 units, रत्ना में आपको 2 units दिए गए हैं, इसलिए आपको क्या करना है, इनके यूनिट्स को मिनट्स में कन्वर्ट करना होगा। ओके, नाउ 3 hours + 15 minutes, नाउ इन इज इक्वल 3 × 60 minutes + 15 minutes। ओके, नाउ यू मल्टीप्लाई योर नंबर 3 6 18 एंड पुट 10, बिकॉज इन 60 यू हैव 10, 60 में 10, इसलिए क्या आंसर आ जाएगा, 180 minutes + 15 minutes। नाउ ऐड योर बोथ नंबर्स, दोनों नंबर्स को ऐड कर लेंगे, सिंस यू हैव सेम यूनिट्स, दोनों सेम यूनिट हैं तो दोनों नंबर्स को ऐड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, 195 minutes। सिंस 245 मिनट्स इज ग्रेटर देन 195 मिनट्स, क्योंकि 245 195 से ज़्यादा बड़ा है, इसलिए इसका मतलब है कि रत्ना को ट्रैवलिंग फास्ट करनी होगी, ठीक है, आगरा पहुंचने के लिए। तो क्या राइट करेंगे इन आंसर, देयरफॉर रत्ना ट्रेवल्ड फास्टर, रत्ना को फास्ट ट्रेवल करना होगा। ओके, नाउ इन फिफ्थ नंबर यू हैव गिवन माय मदर स्पेंट 1 hour 20 minutes इन द मार्केट, मेरी मदर जो है वो 1 hour 20 minutes मार्केट में स्पेंड करती हैं, यानी कि खर्च करती हैं, उतना समय लगाती हैं। हाउ मच टाइम इन मिनट्स डिड शी स्पेंड इन द मार्केट, दैट मीन्स उन्होंने कितना समय मार्केट में लगाया है वो समय आपको मिनट्स में बताना है। नाउ यू कन्वर्ट योर टाइम 1 hour 20 minutes इंटू ओनली मिनट्स, ठीक है, आपको 1 hour 20 minutes को मिनट्स में कन्वर्ट करना है, वही आपका आंसर हो जाएगा। इज इट क्लियर? नाउ स्टूडेंट योर एक्टिविटी नंबर 4 इज कम्प्लीटेड, आपका एक्टिविटी नंबर 4 कम्प्लीट हो गया। नाउ सॉल्व योर रेस्ट क्वेश्चन विद द हेल्प ऑफ PDF एंड वीडियो। थैंक यू।